Thereafter, in net present value method, what we do, we compare the present value of future cash inflows with the initial cash outlay. That means the investment which we have made in the project. Now here you can see the formula. How do we find the present value of future cash flows? So whatever cash flows you are going to receive, they are discounted at a particular rate. So here in the formula, you can see cash flow of first year is discounted. Then the cash flow of second year is discounted. In this way, all the cash flows are discounted. Whatever present value we will find, they are sum up. And from that, we minus the initial cost outlay. That is the initial cost of the project. And the difference of these two is known as net present value. With the help of exercise, we have understood this. And in this, we have also understood the decision rule. If the net present value is greater than zero, then the project should be accepted. If it is less than zero, then project should be rejected. That means net present value should be positive. We have taken one exercise. In this exercise, you can see initial cost of the project is given 2,50,000. It was covered in the last lecture. Initial cost of the project is 2,50,000. That is the initial cost. And cost of capital is 10%. So this we will use for discounting the future cash flows. Now the future cash flows are given. Cash flow after tax are given 90,000, 80,000, 70,000, 60,000 and 50,000. All these cash inflows will be discounted at 10%. So if we go to the solution, then solution was done like this way. What we did, we write the first years, then we write the future cash inflows which we are going to receive from this project. Is project mein se jo inflow hone wala hai cash ka, wo humne likha hai. So 90,000, 80,000, 70,000. It is given in the question that these are the expected future cash inflows from the project. And 50,000. अब ये तो हमें फ्यूचर में मिलने वाला है, जैसे कि 5 साल के बाद 50,000 मिलने वाला है फिफ्थ ईयर के एंड में, फोर्थ ईयर के एंड में 60,000 मिलने वाला है, थर्ड ईयर के एंड में 70,000 मिलने वाला है. अब हमें क्या करना है, उसकी आज की वैल्यू फाइंड करनी है, क्योंकि डिसीजन हम आज ले रहे हैं. वी आर टेकिंग डिसीजन टूडे वेदर वी शुड मेक इन्वेस्टमेंट और नॉट. सो फॉर दिस पर्पज वॉट वी विल डू, वी विल फाइंड प्रेजेंट वैल्यू. Now for that, what we have to do? We have to use the discount factor. So I have already given to you the interest factor table. So in that interest factor table, you will see the project table number 3, present value of sum. And in that, in the 10% column, the value still 5 years you will write here from the interest factor table. 0.909, 0.826, 0.751. This is given there. So you have to write this from the interest factor table. Then these two will be multiplied. Just again, 90,000 will be multiplied with the 0.909. So you will get 81,810. Similarly, 80,000 will be multiplied with the 0.826. So you will get 66,080. 70,000, if you multiply with the 0.751, you will get 52,570. So in this way, all the future cash inflows will be multiplied with the present value. Then we will make the total of all this. So here the total is coming to 2,72,490. Now from this, what we have to do? From this, we have to minus the net cash outflow, yeah, or you can say the initial cash outlay. You can also say initial cash outlay. जो हमको question में दिया है कि इस project में 2,50,000 का investment करना है, तो यहाँ पे आपको जो total future cash inflows का total है वो 2,72,490 है, उसमें से 250 minus करोगे तो आपको 22,490 मिल रहा है. मतलब ये positive आ रहा है, zero से ज़्यादा आ रहा है, तो इस project को select करना चाहिए.
अगर ये नेगेटिव में आता तो इस प्रोजेक्ट को हम सिलेक्ट नहीं करते। तो ये हो गया हमारा नेट प्रेजेंट वैल्यू मेथड। सो दिस प्रोजेक्ट शुड बी सिलेक्टेड, अगर ये नेगेटिव आता तो सिलेक्ट नहीं करते। ये बहुत ही सिंपल सी बात हो गई। अब जो मुझे नेक्स्ट मेथड आपको पढ़ानी है वो इस नेट प्रेजेंट वैल्यू मेथड के ऊपर बेस्ड है और उस मेथड का नाम है प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स। सो नाउ वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड द प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स मेथड। यू कैन सी हियर द प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स मेथड, फॉर्मूला इज गिवन, डोंट गो ऑन द फॉर्मूला, इट इज अ वेरी सिंपल। व्हाट इज द प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स? सी प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स इज द रेशियो ऑफ टोटल प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश इनफ्लोज डिवाइडेड बाय इनिशियल कैश आउटफ्लो, दैट इज प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश आउटफ्लो। अभी जो क्वेश्चन में हमने फाइंड किया था टोटल प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश इनफ्लो, उसको डिवाइड कर देना है इनिशियल कैश आउटले जो हमारा 2,50,000 था उससे डिवाइड कर देना है, तो आपको आंसर मिल जाएगा प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स का। तो यहाँ पे फॉर्मूला आप देख सकते हो वही नेट प्रेजेंट वैल्यू वाली ही फॉर्मूला है, पर यहाँ पे माइनस की जगह पे डिवीजन लिखा हुआ है। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स इज इक्वल टू कैश फ्लो फर्स्ट ईयर डिस्काउंटेड, कैश फ्लो सेकंड ईयर डिस्काउंटेड, इन दिस वे ऑल द कैश फ्लोज विल बी डिस्काउंटेड, दे विल बी एडेड एंड द टोटल विल बी डिवाइडेड बाय द इनिशियल कैश आउटले। तो इस फॉर्मूला की हेल्प से हम प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स फाइंड कर पाएंगे। तो अगर आपने नेट प्रेजेंट वैल्यू फाइंड की है तो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स इजीली फाइंड कर पाओगे। अच्छा, यहाँ पे डिसीजन के क्राइटेरिया क्या है? डिसीजन अच्छा, सबसे पहले तो यहाँ पे एक कैलकुलेशन दिया हुआ है आपको, हमने आगे एक एक्सरसाइज किया था उसका प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स फाइंड करके दिया है ताकि आपको समझ में आए। तो देखो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स के लिए क्या किया है, 38,572 इज डिवाइडेड बाय 40,000, तो वी आर गेटिंग 0.9643, सो दिस प्रोजेक्ट शुड बी सिलेक्टेड। और नॉट दैट डिसीजन वी हैव टू गिव। तो नाउ हियर प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स इज लेस देन वन, सो रिमेंबर वेन द प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स इज लेस देन वन देन प्रोजेक्ट शुड इज नॉट प्रॉफिटेबल, सो वी शुड नॉट एक्सेप्ट द प्रोजेक्ट। अब इसी को मैं अभी जो थोड़ी देर पहले हमने एक्सरसाइज लिया था उससे काउंट करके मैं आपको बताता हूँ ताकि आपको आइडिया आ जाए। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने ये वाला एक्सरसाइज लिया था, इस वाले एक्सरसाइज में आप देखो टोटल प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश इनफ्लोस कितना है, 2,72,490 है। अब इस 2,72,490 को हम 2,50,000 से डिवाइड कर देंगे तो हमें प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स मिल जाएगा। इस क्वेश्चन को हम ले लेते हैं, 2,72,490 वहां पे मैं लिख देता हूँ। यहाँ पे ऊपर की ओर आप 2,72,490 लिख सकते हो, उसको डिवाइड करना है 2,50,000 से, तो 2,72,490 डिवाइडेड बाय 2,50,000, तो हमारा आंसर आएगा, मैंने कैलकुलेटर पे काउंट किया है, इट विल कम 1.08, इट विल कम 1.08 इफ यू डू ऑन द कैलकुलेटर। तो यहाँ पे आंसर 1 से ज्यादा आ रहा है तो दिस प्रोजेक्ट शुड बी सिलेक्टेड। तो नेट प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से हमने डिसीजन लिया था कि प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना है। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स भी अगर हम फाइंड करते हैं इस प्रोजेक्ट का तो प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना चाहिए। तो ये वाला जो क्वेश्चन मैंने आपको बताया अभी, उसको नेट प्रेजेंट वैल्यू से भी हम काउंट कर सकते हैं और प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स से भी काउंट कर सकते हैं।
तो मैं यहाँ पे नीचे इसी के नीचे प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स फाइंड करके आपको बता देता हूँ ताकि आपको आइडिया आ जाए। दोनों मेथड को एक साथ में ले सकते हैं हम। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स के लिए हमको उसका जो टोटल प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश इनफ्लोज है 2,72,490, उसको हम डिवाइड कर देंगे 2,50,000 से। तो अगर आप इसको डिवाइड करते हो तो यू विल गेट द आंसर 1.08, 1.08 या तो 1.9 भी हम बोल सकते हैं, ये आंसर आ रहा है। तो यहाँ पे हमारा डिसीजन क्या रहेगा? हमारा डिसीजन रहेगा सो एज पर प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स इज ग्रेटर देन 1, प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड। तो दोनों मेथड से प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करना चाहिए, इस तरीके से डिसीजन हमारा आ रहा है। तो मैंने दोनों मेथड से आपको यहाँ पे बता दिया है, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स भी बता दिया ताकि आपको दोनों मेथड एक साथ समझ में आए। ये प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स वाला मेथड था जिसमें हमने क्या किया, जिसमें हमने ऊपर जो आपको टोटल प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश फ्लोज दिया हुआ है उसको डिवाइड कर दिया इनिशियल कैश आउटले से। तो दोनों मेथड मैंने आपको यहां पर बता दी है। दोनों मेथड से मैंने आपको यहां पे कैलकुलेशन बता दिया है। तो ये हमारी हो गई प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स। अब इसके पहले भी एक एक्सरसाइज लिया था जिसमें हमने नेट प्रेजेंट वैल्यू फाइंड किया था,